हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं दिव्या शर्मा। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ आयुष मंत्रालय ने हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए बहुत आसान से सुझाव दिए हैं, जो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। क्योंकि आज के टाइम में अगर कोई कोरोना वायरस को हरा सकता है वो हम खुद हैं। यानी हमारे शरीर का सिस्टम अगर स्ट्रोंग होगा, अगर हमारी रोग प्रतिकारक क्षमता मजबूत होगी, तो ये कोरोना वायरस हमें होने के बाद भी हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। क्योंकि अब ये तो नहीं कहा जा सकता कि इस इंसान को कोरोना होगा और इसको नहीं होगा। क्योंकि होने का तो ये है कि अगर आप किसी भी इंसान के ऐसे संपर्क में आ गए जिसको कोरोना वायरस है, तो आप संक्रमित हो सकते हैं अगर आपने मास्क नहीं पहना, अगर आपने उन सभी चीजों को फॉलो नहीं किया, जैसे कि सोशल डिस्टेंसिंग बनाकर रखना, मास्क पहन के रखना। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ आयुष मंत्रालय की वो सभी बातें जो कि हमारी इम्यूनिटी को बढ़ा सकती हैं। क्योंकि इम्यूनिटी ही एक ऐसी चीज है जो हमें कोरोना वायरस के खतरे से बचा सकती है, उसके होने वाले नुकसान से बचा सकती हैं, जो बहुत साधारण है। तो मैं चाहती हूँ कि आप सभी लोगों को ये जानकारी जरूर हो। दोस्तों, सबसे पहली चीज, चाहे अब गर्मियां चल रही हैं, लेकिन आप जब भी पानी पिए जरूर गुनगुना पानी ही पिए। क्योंकि गुनगुना पानी हमारी बॉडी के अंदर जाकर अवशोषित हो जाता है। इसके अलावा जो ठंडा पानी पिया जाता है, वो ठंडा पानी हमारे गले में, हमारे नाक में और हमारे मुंह में शुष्कता को, ड्राइनेस को पैदा कर देता है, जो कि कोरोना वायरस होने के खतरे को थोड़ा बढ़ा देता है। इसके अलावा दोस्तों, आपको रोजाना, चाहे आपको कोरोना वायरस नहीं है, आप संक्रमित नहीं है, फिर भी आपको दिन में 2 बार गार्गल, जिसे गरारे कहे जाते हैं, वो जरूर करने चाहिए, ताकि आपको ये संक्रमण हो ही ना। दोस्तों, गरारे करने के लिए गुनगुने पानी के अंदर आप हल्दी और सेंधा नमक डालकर ही गरारे करें। इसके अलावा आपको रोजाना अपनी डाइट के अंदर दोस्तों कुछ ऐसी चीजों को शामिल करना है जो कि आयुष मंत्रालय ने बताई है। वैसे हमें भी ये चीजें पता है कि इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए बहुत अच्छी चीज है आंवला। यानी इम्यूनिटी का बाप कहा गया है इस आंवले को। आप आंवला चूरन ले सकते हैं, आंवला का जूस ले सकते हैं, आप कच्चा आंवला ले सकते हैं, किसी भी रूप में आंवले का सेवन कर सकते हैं। क्योंकि आंवला ही एक ऐसा विटामिन सी का सोर्स है जिसे अगर हम गर्म भी कर दिया जाए तो इसका विटामिन सी खत्म नहीं होता। और कोई भी विटामिन सी के सोर्सेज हैं, अगर हम उन्हें गर्म कर देते हैं तो उनका विटामिन सी खत्म हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों, अपने खाने के साथ आपको कच्चे प्याज, कच्चे लहसुन और कच्चे अदरक का सेवन करना चाहिए। कच्चा प्याज, कच्चा लहसुन और कच्चा अदरक जो है हमारी इम्यूनिटी को तो बढ़ाता ही है, साथ ही साथ हमारे डाइजेस्ट सिस्टम को भी इंप्रूव करता है। वैसे इसके और भी बहुत सारे फायदे हैं, पर आज हम इस वीडियो में इम्यूनिटी के बारे में ही बात कर रहे हैं। इसके अलावा अगर आपको बहुत जल्दी वैसे भी सर्दी खांसी हो जाती है या अस्थमा की शिकायत है, तो आयुष मंत्रालय का कहना है कि आपको सुबह और शाम 1-1 चम्मच च्यवनप्राश का सेवन करना चाहिए गुनगुने पानी के साथ, जो कि आपके रेस्पिरेटिव सिस्टम को एक्टिव करके रखता है। इसके अलावा आपको सांसों के प्राणायाम करने चाहिए, लंबी गहरी सांस लेनी चाहिए, लंबी गहरी सांस आपको छोड़नी चाहिए। आपको सुबह शाम अपने नाक के अंदर तिल का तेल डाल के रखना है। तिल का तेल आपकी नोस्ट्रिल के अंदर, नाक के अंदर एक लेयर बना देता है। क्योंकि पहले दिन का जो कोरोना वायरस होता है ये इतना प्रभावी नहीं होता, तभी आपको हल्का सा सिम्टम नजर आता है, जैसे कि आपको हल्का सा जुकाम हो रहा है या फिर हल्की सी गले में खराश हो रही है। तो दोस्तों, अगर नाक में जाने से रोकना है तो आपको हमेशा तिल का तेल नाक के अंदर लगाकर रखना है। चाहे तो वो छोटा बच्चा है या बड़ा है या युवा है, सभी लोग इसे जरूर फॉलो करें। और अगर घर से बाहर जा रहे हैं तो जरूर अपनी नोस्ट्रिल के अंदर, नाक के अंदर तेल लगाकर ही जाना है। इसके अलावा आपने ऑयल पुलिंग थेरेपी करनी है। यानी कि आपने तिल का तेल लेना है 1 घुट के करीब, और उसे अपने मुंह के अंदर 2 से 3 मिनट के लिए घुमाएं, उसके बाद कुरला कर दीजिए। दोस्तों, आपने सुना होगा ऑयल पुलिंग थेरेपी करने से दांतों के जितने भी रोग हैं वो दूर हो जाते हैं। और ये ऑयल पुलिंग थेरेपी अगर आप दिन में 2 बार करते हैं, इसके अलावा बाहर जा रहे हैं घर से, तो उसके जाने से पहले अगर आप करके जाते हैं तो गले में आने वाला वायरस, यानी कि मुंह के रास्ते जो वायरस आ रहा है, उसको ये खत्म कर देगा, डिस्ट्रॉय कर देगा। दोस्तों, ये सुझाव है आयुष मंत्रालय के, जिनको आपको जरूर फॉलो करना चाहिए अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए और अपने आसपास एक आवरण को, एक सुरक्षा कवच को बनाने के लिए। इसके अलावा दोस्तों, दिन में 2 से 3 बार आपको स्टीम लेनी चाहिए, भाप लेनी चाहिए। और जो भाप वाला पानी तैयार करना है, उसमें उन्होंने बताया है कि आपको अमृत धारा डालना है। और ये भी बताया गया है कि अमृत धारा को घर पर भी आप तैयार कर सकते हैं। आप कपूर ले लीजिए, अजवाइन ले लीजिए और पुदीने के पत्ते ले लीजिए। जैसे आधा चम्मच अजवाइन ले ली आपने, 3 से 4 और 5 से 7 पत्ते आपने पुदीने के ले लिए, 1 टुकड़ी के करीब आपने कपूर ले लिया। इनको पानी में उबालिए और इसकी भाप लीजिए। ये अमृत धारा घर पर तैयार हो गया। दोस्तों, ये सारी की सारी चीजें अगर आप फॉलो करते हैं तो आपके आसपास एक सुरक्षा कवच बन जाता है, जो कि आपको वायरस से बचाने में बहुत मदद करेगा। लेकिन अगर आपको ये वायरस छू चुका है या फिर आप
संक्रमित हो चुके हैं तब भी आपने इन्हें जरूर फॉलो करना है, ताकि ये कोरोना वायरस आपका कुछ भी बिगाड़ ना सके। तो दोस्तों ये जानकारी, ये इन्फॉर्मेशन यहीं तक थी। अगर आपके कुछ सवाल हो तो आप जरूर पूछिए, आपकी हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं और ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि आपको ऐसी जानकारी मिलती रहे जो कि आपके काफी काम की हो। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।